Well, Yes, may I audible students? Yes, ma'am. Yes, ma'am, you are. Yes, okay. Data independence. Yes, yes. What is data independency? What is data independency, students? What is data independency? Database systems normally contain a lot of data in the addition to user data. Data independency means the data are not dependent, logical data and physical data are not dependent to each other. Okay, if we are making any changes into logical schema, then it will not affect to the physical schema. If we are making any changes into physical schema, then it will not affect to the logical schema. Okay, then next question is, what is logical schema and what is physical schema? Yes. What is logical schema and what is physical schema, students? We have revised yesterday's topics, then we will start new topic. Okay, so please be fast. What is logical schema? What is physical schema? Fast, fast. Chalo, batao mujhe. I have to start new topics. Chalo. Logical schema and physical schema. Give the answer in one line. Physical data schema. This schema pertain to the actual storage. Okay, and logical schema. Logical schema define all the logical constraint that need to be applied. Applied to which? Yes. Storage. Integrity constraints. Okay. Okay, good. Table. Yes, yes, tables. Yes, good. Okay, or anyone can tell? Yes, but all the students. Irshad is correct. Yes. Anyone wants to tell? What is logical schema? What is physical schema? See, students, if you will give answer na, so that is benefit to you. ठीक है, आपको ही benefit होगा. आपको समझ में आएगा कि नहीं, yes, this is correct है कि wrong है. ठीक है, logical is, see, again that is confusion. Logical is direct access in hard disk. No, logical means your table, okay, not the access to hard disk. The access to hard disk means physical schema, Jyoti, okay, access to hard disk is a physical schema, not a logical schema. ठीक है, वो logical schema नहीं, logical schema मतलब क्या, tables which we are creating. Okay, in the .NET, sorry, in the DBMS, ठीक है, जो DBMS हम लोग tables बनाएंगे, जो data हम लोग store कर रहे table में, that is logical. जो software में, okay, we will use the SQL software, MySQL software, ठीक है, तो in that software, when we are opening that software, we are in that software when we will create the data, though it is called the logical, ठीक है, वो logical हो गया, and what is physical? The tables, the data, where it's stored in the your physical storage, storage in hard disk or any drive where you will save it. It is called the physical schema. Okay, so don't confuse. Okay, दोनों अलग-अलग है, logical and physical. Physical याद रखो, जो hard disk storage में जो data store होता है, that is physical. Okay, so please उसको mix मत करो. That's why I am asking to these questions every day. Starting में थोड़ा हम लोग उसको revise करेंगे, तो आपको एक बार कंसेप्ट दिमाग में बैठ गया, देन आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है. यस, फिजिकल स्कीमा स्टोर इन सेकेंडरी स्टोरेज. यस, फिजिकल स्कीमा स्टोरेज सेकेंडरी स्टोरेज ऐसे नहीं है. ठीक है, जो इंफॉर्मेशन जो है, ठीक है, इंफॉर्मेशन जो है सेकेंडरी स्टोरेज में रिलेटेड टू अवर डेटाबेस, के अवर डेटाबेस कौन से फॉर्मेट में स्टोर हो रहा है इन द सेकेंडरी स्टोरेज में, हाउ मेनी स्पेस इट रिक्वायर्ड टू स्टोर इन सेकेंडरी डिवाइस, ऑल दिस इंफॉर्मेशन. ओके, ऑल दिस इंफॉर्मेशन कॉल द फिजिकल स्कीमा. क्लियर इशाद? ओके, यस यस. स्कीमा मतलब क्या? ओवरऑल डिजाइन, ओवरऑल स्ट्रक्चर ऑफ योर डेटाबेस. तो फिजिकल डेटाबेस फिजिकली कहाँ पे स्टोर हो रहा है, कौन से फॉर्मेट में स्टोर हो रहा है, ठीक है, उसका वजन क्या है, हाउ मेनी स्पेस इट रिक्वायर टू स्टोरेज, ऑल दिस इंफॉर्मेशन, ऑल दिस हाँ यू कैन से इंफॉर्मेशन, ऑल दिस इंफॉर्मेशन कॉल दिस स्कीमा, फिजिकल स्कीमा. एंड वॉट टेबल यू हैव क्रिएटेड, वॉट टाइप ऑफ डेटा यू हैव स्टोर इन दैट टेबल. ओके,
which data, then how the data are connected to each other. ठीक है, तो ऑल दिस इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू योर टेबल कॉल द लॉजिकल स्कीमा. स्कीमा मतलब इंफॉर्मेशन, लॉजिकल इंफॉर्मेशन एंड फिजिकल इंफॉर्मेशन. ओके, यस. नेक्स्ट वी हैड कवर्ड डेटा मॉडल्स. ओके, वी हैव स्टार्टेड दिस टॉपिक इन द लास्ट लेक्चर, डेटा मॉडल्स. अगेन आई विल एक्सप्लेन. ओके, वेट. ओके, वी हैड स्टार्टेड दिस टॉपिक इन द लास्ट लेक्चर, data models. Okay, there is a difference between data models and data architecture. Okay, data architecture matlab kya, kaun batayega what is data architecture? Jaldi se, yes, fast. Data architecture, ma'am, data hierarchical model, data is organized into tree like structure. It's a graph tree. I am asking for data architecture. Data architecture, not data model. First, tell me what is architecture. DBMS architecture, you can say. What is architecture or DBMS architecture? चलो बताओ मुझे जल्दी से. Yes, student, please be active in the class. ऐसे नहीं चलेगा. अगर आप लोग आंसर नहीं दोगे तो मैं आगे नहीं पढ़ाऊंगी. ठीक है. Concept should be clear. Every concept should be clear. चलो बताओ मुझे, या तो फिर मुझे individually नाम ले लेके पूछना पड़ेगा. Yes, Anas. What is data architecture or DBMS architecture? क्या है DBMS architecture? Ma'am, DBMS architecture, the design of DBMS depends on the architecture. It can centralize, decentralize, hierarchical. Yes. Seen either single tier or multi tier. डिपेंड होता. यस यस एशियन. ओके, एनीवन, और कोई, बाकी बहुत सारे स्टूडेंट्स, यू कैन आल्सो गिव द आंसर्स. क्या मैं इशाद, अकेले इशाद को ही पढ़ा रही हूँ, उसको ही समझ में आता है. डीबीएमएस आर्किटेक्चर हैव टू टायर, थ्री टायर, मल्टीपल टायर. यस ज्योति. ओके सरफराज, विच डेटा इज कलेक्टेड? डेटा इज कलेक्टेड, जय कुमार. डेटा इज कलेक्टेड, हाउ इट इज स्टोर, अरेंज एंड इंटीग्रेटेड, उसको हम लोग बोलते हैं डेटा मॉडल. ओके, हाउ द डेटा इज कलेक्टेड, ठीक है, हाउ द डेटा इज स्टोर्ड, ओके, उसको हम लोग बोलते हैं डेटा मॉडल. डेटा आर्किटेक्चर मतलब क्या, हाउ वी आर एक्सेसिंग द डेटा बेस. ठीक है अनिल, इट हैज टू डिजाइन, डेवलप, इंप्लीमेंट एंड मेंटेन द डेटा बेस सिस्टम. ओके, तो डेटाबेस आर्किटेक्चर मतलब क्या, हाउ वी कैन एक्सेस द डेटाबेस, हम लोग डेटाबेस को कैसे एक्सेस करें, दैट इज कॉल्ड द आर्किटेक्चर. ओके, इफ शॉर्ट में बोलूं, वन टायर आर्किटेक्चर, टू टायर आर्किटेक्चर एंड मल्टी टायर आर्किटेक्चर. इन वन टायर आर्किटेक्चर यूजर विल डायरेक्टली एक्सेस विद द डेटाबेस. इन टू टायर आर्किटेक्चर the programmers will use the database using some programming languages. Okay, humko database use karna hai, but hum database ko kaise use kare, directly use kare, that is one tier architecture. If we are using the we or programmer are using the database using some programming languages, like in php mein hum logo ne use kiya tha database. Okay, wo ho gaya two tier architecture. Multi tier architecture, what is the means of multi tier architecture? Okay, general people or users, okay, will access the database through any application, any sign up form, okay, any registration form, any university form, or you are using any websites, shopping website or any other websites in which you are doing the registrations. Okay, at that time your data will be saved in the database on the internet. Okay, so database mein data store ho raha hai, that is also DBMS hi hum log use kar rahe, but indirectly we are using that. Okay, through applications, through हम लोग उसको use करते हैं, so that is data architecture. Now data model, the data models are used to show how data is stored, connected, accessed and updated in the database management system. In the database management system we will create the tables. हम लोग क्या create करेंगे, tables create करेंगे. ठीक है, we will create the tables and वो tables में हम लोग data store करेंगे. Then how the data is stored in that table, ठीक है, वो टेबल्स में डेटा हम लोग कैसे स्टोर करेंगे टेबल्स में. ठीक है, आई एम यूजिंग दी वर्ड टेबल्स, जो टेबल्स हमने बनाया वो टेबल्स में हम लोग डेटा कैसे स्टोर करें,
ठीक है, देन मल्टीपल टेबल्स इफ वी आर क्रिएटिंग देन हाउ वी आर कनेक्टेड दैट टेबल्स, वो टेबल्स को हम लोग कैसे कनेक्ट करें, देन जो डेटा हमने टेबल में स्टोर किया है हाउ वी आर एक्सेस दैट डेटा, ओके हाउ वी आर अपडेटेड दैट डेटा, अपडेटिंग दैट डेटा, ऑल दिस थिंग्स आर गोइंग टू शो इन द डेटा मॉडल्स. ठीक है, ये सारी चीजें हम लोग शो करेंगे थ्रू द डेटा मॉडल्स. मॉडल्स है ऑब्वियसली, मॉडल्स मतलब क्या, डिजाइनिंग पिक्टोरियल फॉर्म. ओके, वी विल रिप्रेजेंट ऑल दिस इंफॉर्मेशन इन द पिक्टोरियल फॉर्म में हम लोग उसको रिप्रेजेंट करेंगे. ठीक है, तो वो आपका हो गया डेटा मॉडल्स. द डेटा मॉडल्स डिफाइन हाउ डेटा इज कनेक्टेड टू ईच अदर एंड हाउ दे आर प्रोसेस एंड स्टोर इन साइड दिस सिस्टम. डेटा मॉडल डिफाइन हाउ द लॉजिकल स्ट्रक्चर ऑफ डेटा बेस इज मॉडल्ड. ओके, ऑल दिस आर सिमिलर ही है, उसका एक ही मीनिंग समझ है कि डेटा मॉडल्स आर यूज टू शो हाउ द डेटा इज स्टोर्ड कनेक्टेड एक्सेस एंड अपडेटेड इन द डेटा बेस मैनेजमेंट सिस्टम. ओके, तो ये आपको याद रखना है. देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ डेटा मॉडल्स अवेलेबल. ओके, इन द DBMS द फर्स्ट इज हायरार्किकल मॉडल, द नेटवर्क मॉडल, एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल एंड रिलेशन मॉडल्स. सी स्टूडेंट्स, ये मॉडल क्या करता है, हम लोग क्या करेंगे मॉडल में कि हम जो टेबल्स वी आर गोइंग टू क्रिएट, ओके, तो वो टेबल्स में डेटा कैसे हम लोग जो टेबल्स हम लोग बना रहे हैं वो टेबल्स एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड होगा, हाउ द डेटा विल बी स्टोर, वो सारे उसका जो है टेबल जो हम लोग काम करेंगे उसको हम लोग दिखाएंगे फिगर थ्रू, हम उसको रिप्रेजेंट करेंगे. ठीक है, पिक्टोरियल फॉर्म में उसको हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे. तो दैट इज कॉल्ड योर मॉडल्स. द फर्स्ट इज हायरार्किकल मॉडल. दिस डेटाबेस मॉडल ऑर्गेनाइज्ड डेटा इनटू ट्री लाइक स्ट्रक्चर. कौन सा स्ट्रक्चर? ट्री लाइक स्ट्रक्चर. ट्री मतलब उसमें रूट होगा एंड चाइल्ड होगा. ओके, चाइल्ड क्लास, रूट, पेरेंट क्लास, यू नो. ओके, इन द इनहेरिटेंस कंसेप्ट जो है उसमें आपने देखा व्हाट इज अ पेरेंट क्लास, व्हाट इज अ चाइल्ड क्लास. ओके, व्हाट इज द यूज ऑफ पेरेंट क्लास, चाइल्ड क्लास आपने पढ़ा. तो सेम यहाँ पे क्लास की जगह पे वी विल यूज द वर्ड टेबल. ठीक है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे टेबल्स पे काम कर रहे हैं तो हम लोग क्या वर्ड यूज करेंगे, पेरेंट टेबल. ओके, चाइल्ड टेबल. ओके, जो मेन टेबल होगा दैट इज कॉल्ड पेरेंट टेबल. ठीक है, वो पेरेंट टेबल का जो सब टेबल्स होगा दैट इज वी कॉल द चाइल्ड टेबल्स. ठीक है, तो जो डेटा जो है वो कौन से फॉर्म में स्टोर होगा, इन द ट्री लाइक स्ट्रक्चर. ओके, इन दिस मॉडल a child node will only have a single parent. Okay, the child node will only have a single parent node. Okay, one main table has many sub tables. Okay, theek hai, one main table has have many tables se connected hoga. For ek minute chalo, hum log usse dikhte hain figure so you can understand easily. Okay, for example this is our main college database. Okay, this is our main database college. Okay, in this database we have creating two tables. The first is department table and the second is infrastructure table. Okay, so here college is the parent table. Okay, college that is parent ho gaya, and this college has two tables, department and infrastructure. The department and infrastructures are children of the college class. सॉरी कॉलेज टेबल. देन वन मोर टेबल इज दैट डिपार्टमेंट करके हमने एक टेबल बनाया. इन दैट टेबल ओके अगेन वी हैव क्रिएटिंग थ्री सब टेबल्स. ओके, द वन इज कोर्स टेबल, द सेकंड इज टीचर्स टेबल एंड द थर्ड वन इज स्टूडेंट टेबल. इन द कोर्स टेबल में कोर्स रिलेटेड डेटा विल बी देयर, इन टीचर्स टेबल में टीचर्स रिलेटेड डेटा विल बी देयर एंड स्टूडेंट्स टेबल में स्टूडेंट्स रिलेटेड डेटा विल बी देयर. ओके, बट दीज थ्री टेबल्स, ओके दीज थ्री टेबल्स आर कनेक्टेड टू वन सिंगल टेबल दैट इज डिपार्टमेंट टेबल. ओके, डिपार्टमेंट टेबल से कनेक्टेड है, मतलब डिपार्टमेंट टेबल को मैनी सब टेबल्स है, मतलब डिपार्टमेंट इज अ पेरेंट एंड दीज थ्री आर द चिल्ड्रन ऑफ द पेरेंट टेबल. तो यहाँ पे जो डेटा हम लोग स्टोर करेंगे तो वो कैसा करेंगे, ऐसे फॉर्म में. ठीक है, वन टू मैनी फॉर्म में. कौन से फॉर्म में, कि वन टेबल हैव मैनी चिल्ड्रन. ओके, क्लियर. देन बट कोर्स जो है वो एक ही टेबल को बिलोंग करेगा, कौन से डिपार्टमेंट को, मतलब कोर्स को एक ही पेरेंट क्लास है. एक पेरेंट टेबल को देयर कैन बी डिफरेंट डिफरेंट चिल्ड्रंस, बट एक चाइल्ड है उसको एक ही, एक चाइल्ड टेबल है उसको एक ही पेरेंट टेबल होगा. ओके, पेरेंट एंड चाइल्ड रिलेशनशिप जो आपने इनहेरिटेंस में किया था सेम है, बट इनहेरिटेंस इज फॉर क्लास के लिए, यहाँ पे जो है वो टेबल के लिए. ठीक है, then course again we have divided course, मतलब again we have created the two tables for the course table.
कोर्स टेबल के लिए हमने अगेन दो टेबल्स बनाए, दैट इज थियरी एंड दैट इज लैब्स. तो थियरी रिलेटेड जो डेटा है दैट इज स्टोर इन द थियरी टेबल, लैब्स रिलेटेड जो डेटा है वो स्टोर होगा लैब्स टेबल में. ठीक है, बट ये दोनों टेबल है वो किसको बिलोंग करे, कोर्स को. तो कोर्स टेबल यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगेन पेरेंट बन जाएगा. इसके लिए पेरेंट बन जाएगा थियरी एंड लैब्स टेबल्स के लिए, एंड थियरी टेबल्स एंड लैब टेबल्स वो क्या हो गया, चिल्ड्रन हो गए. किसके लिए हो गया, कोर्स टेबल के लिए. ओके, तो ऐसे अगर हम लोग टेबल्स, इफ वी आर क्रिएटिंग दी टेबल्स इन दिस मैनर, ओके, अगर हम लोग टेबल क्रिएट करेंगे उसको ऐसे कनेक्टेड करेंगे तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे कि वी आर यूजिंग द हायरार्किकल मॉडल. हम लोग क्या यूज करें, हायरार्किकल मॉडल. ओके, तो यहाँ पे लिखा है इन द हायरार्किकल मॉडल डेटा इज ऑर्गेनाइज्ड इनटू ट्री लाइक स्ट्रक्चर विद वन टू मेनी रिलेशनशिप बिटवीन टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ डेटा. ओके, फॉर एग्जाम्पल वन डिपार्टमेंट कैन हैव मैनी कोर्सेज, उसको हम लोग कैसे पढ़ेंगे, उसको हम लोग रीड कैसे करेंगे कि वन डिपार्टमेंट कैन हैव मैनी कोर्सेज, मैनी प्रोफेसर्स एंड मैनी स्टूडेंट्स. ओके, इसको हम रीड कैसे करेंगे, वन डिपार्टमेंट, ओके, वन डिपार्टमेंट हैव मैनी कोर्सेज, मैनी टीचर्स एंड मैनी स्टूडेंट्स. तो दैट इज रिलेशन हो गया वन टू मैनी. कौन सा रिलेशन हो गया, वन टू मैनी रिलेशनशिप. ओके, वन टू मैनी मतलब क्या, एक पेरेंट क्लास है उसको बहुत सारे मल्टीपल क्या है, चाइल्ड क्लासेस है. ठीक है, तो ये हो गया वन टू मैनी रिलेशनशिप. इफ वी आर स्टोरिंग द डेटा इन दिस फॉर्म तो वी कैन से वी आर यूजिंग द हायरार्किकल मॉडल. ओके, अगर आप लोग टेबल्स जो है डेटा ऐसे क्रिएट करो, ऐसे स्टोर करो, उसको टेबल्स को ऐसे कनेक्ट करो तो वी कैन से द हायरार्किकल मॉडल इज देयर. ओके, द नेक्स्ट मॉडल इज अ नेटवर्क मॉडल. ओके, द नेक्स्ट इज अ नेटवर्क मॉडल. ओके, द नेटवर्क मॉडल, द नेटवर्क डेटाबेस मॉडल वॉज क्रिएटेड टू सॉल्व द शॉर्टकमिंग्स ऑफ द हायरार्किकल डेटाबेस मॉडल. मतलब यहाँ पे जो डिसएडवांटेजेस था, यहाँ पे जो उसका लिमिटेशन था, उसको ओवरकम किया इन द नेटवर्क मॉडल में. हाउ, व्हाट शॉर्टकम्स या तो क्या लिमिटेशन उसका है, तो इन दिस टाइप ऑफ मॉडल ए चाइल्ड कैन बी लिंक टू मल्टीपल पेरेंट्स. ओके, इन दिस टाइप ऑफ मॉडल ए चाइल्ड कैन बी लिंक टू मल्टीपल पेरेंट्स, ए फीचर दैट वॉज नॉट सपोर्टेड बाई द हायरार्किकल मॉडल. यहाँ पे हमने क्या देखा कि एक चाइल्ड है उसको कितना पेरेंट होगा, वन, बट वन पेरेंट को मैनी चाइल्ड पॉसिबल है, वन टू मैनी है. ओके, बट कोर्स क्लास किसको, कोर्स जो टेबल है दैट इज बिलोंग टू ओनली डिपार्टमेंट को बिलोंग्स करता है. ठीक है, टीचर्स जो है वो किसको बिलोंग करते हैं, ओनली डिपार्टमेंट, मतलब एक चाइल्ड को एक ही पेरेंट है. ओके, वन चाइल्ड has only one parent in the hierarchical model, but usko overcome kiya hai in the network model mein. In the network model, a child class table can be linked to multiple parents table. Okay, a child table can be linked to multiple parents table. Matlab ek jo sub table hai, wo multiple tables se hum log connect kar sakte hai. Okay, in the network model, the parent nodes are known as owners and the child nodes are called members. Okay, the पेरेंट टेबल जो होगा उसको हम लोग ओनर बोलेंगे, दैट इज अ मेन टेबल, एंड जो सब टेबल्स होगा, चाइल्ड नोड्स होगा, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, मेंबर्स. ओके, फॉर एग्जांपल यू कैन सी द स्टूडेंट. ओके, स्टूडेंट एक टेबल है, बट वो स्टूडेंट टेबल को हम लोग क्या करें कि वो सीएससी डिपार्टमेंट भी बिलोंग करता है, मतलब सीएससी डिपार्टमेंट के टेबल में भी ऑल्सो वी हैव स्टोर द डेटा ऑफ स्टूडेंट, एंड वो स्टूडेंट का जो है उसका लाइब्रेरी में भी हो सकता है, इफ द स्टूडेंट हैज अकाउंट इन लाइब्रेरी. ओके, वो स्टूडेंट का अकाउंट है लाइब्रेरी में, तो लाइब्रेरी के टेबल्स से भी उसको हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं. तो यहाँ पे क्या है कि स्टूडेंट एक चाइल्ड है, क्लास है, वो मल्टीपल पेरेंट क्लास को बिलोंग कर रहा है. ओके, एक चाइल्ड क्लास जो स्टूडेंट वो ये टेबल से भी बिलोंग कर रहा है, मतलब उससे भी कनेक्टेड है. सीएससी डिपार्टमेंट इज अ पेरेंट क्लास फॉर स्टूडेंट एंड लाइब्रेरी क्लास इज ऑल्सो पेरेंट फॉर द स्टूडेंट, मतलब वन चाइल्ड हैज मैनी पेरेंट्स. तो यहाँ पे जो लिखा था कि ए चाइल्ड कैन बी लिंक टू मल्टीपल पेरेंट्स, मतलब चाइल्ड क्लास जो है यहाँ पे स्टूडेंट टेबल जो है वो यहाँ पे भी ये टेबल्स में भी बिलोंग करता है, ये टेबल में बिलोंग करता है, मतलब ये टेबल के पास, स्टूडेंट टेबल के पास दो पेरेंट टेबल्स है, एक सीएससी डिपार्टमेंट एंड एक लाइब्रेरी. तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेटवर्क मॉडल, जो हायरार्किकल मॉडल में पॉसिबल नहीं था. फॉर एग्जांपल मैं आपको इसके पहले भी बोला था, इफ आईटी का स्टूडेंट है तो उसका इन्फॉर्मेशन कहाँ पे है, इन द आईटी डिपार्टमेंट के टेबल में, प्लस अगर वो इफ ही और शी इज पार्टिसिपेट इन कोई इवेंट टेबल, इवेंट में पार्टिसिपेट कर रहा है, तो उसके रिलेटेड डेटा जब इवेंट टेबल में भी होगा, तो एक स्टूडेंट टेबल है उसका इन्फॉर्मेशन आईटी डिपार्टमेंट में भी बिलोंग है, प्लस इवेंट के जो डिपार्टमेंट, इवेंट के लिए जो टेबल उसमें भी बिलोंग करता है. ठीक है, तो वो क्या हो गया कि
और नेटवर्क मॉडल. क्या हो गया? नेटवर्क मॉडल. हम लोग ऐसे फॉर्म में डेटा स्टोर करेंगे, इट इज कॉल्ड एज नेटवर्क मॉडल. क्लियर? यस और नो? समझ में आ रहा है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हायरार्किकल मॉडल एंड नेटवर्क मॉडल? यस मैम. ओके, और कोई, किसी को कोई डाउट है? हम लोग यहाँ पे क्या करें कि जो टेबल में हम लोग डेटा स्टोर करें, कौन से कैसे वे में उसको स्टोर करें, ठीक है, कैसे डेटा को कनेक्ट करें, उसको हम लोग कैसे एक्सेस करें, ठीक है, उसके बेस पे उन्होंने डिफाइन किया हायरार्किकल मॉडल्स एंड नेटवर्क मॉडल. यस यस. अनिल, व्हाट क्वेश्चन यू आस्किंग? मैम, इन दिस ए चाइल्ड कैन हैव मैनी पेरेंट. यस यस अनिल. ओके, इन विच नेटवर्क मॉडल? ओके, इन द नेटवर्क मॉडल चाइल्ड टेबल कैन हैव मल्टीपल पेरेंट्स. ओके, इन नेटवर्क मॉडल. बट इन हायरार्किकल मॉडल में वैसे नहीं है, ठीक है. इन द हायरार्किकल मॉडल में ए चाइल्ड क्लास जो है, ठीक है, उसको एक ही पेरेंट होगा. ओके, बट पेरेंट क्लास को मैनी चाइल्ड पॉसिबल है. यू कैन रिमेंबर यूजिंग दिस फिगर्स. जो फिगर्स मैंने आपको दिया है ना, आप उसको नोटबुक में ड्रॉ करोगे, देन उसको थोड़ा समझोगे, देन आपको याद हो जाएगा. ओके, डिफरेंस, व्हाट इज द डिफरेंस हायरार्किकल मॉडल एंड नेटवर्क मॉडल. ठीक है, हायरार्किकल मॉडल एंड नेटवर्क मॉडल. नाउ नेक्स्ट इज एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल, ईआर मॉडल्स. ओके, नेक्स्ट इज ईआर मॉडल्स. द नेक्स्ट इज ईआर मॉडल्स. एंड एंटिटी रिलेशनशिप मॉडल describe the structure of database with the help of diagram which is known as entity relationship diagram. Okay, हम लोग क्या करेंगे, जो टेबल जो है, डेटाबेस का जो स्ट्रक्चर जो है, टेबल का स्ट्रक्चर जो है, that we will represent using the diagrams. उसको हम लोग बोलते हैं, वो डायग्राम जो हम लोग ड्रॉ करेंगे उसको हम लोग बोलेंगे ER diagrams. Okay, एक्सप्लेन करती हूँ विथ टेबल के साथ, सॉरी फिगर्स के साथ, आपको तो समझ में आएगा. ईआर डायग्राम शोज द रिलेशनशिप अमॉन्ग एंटिटी सेट्स. नाउ व्हाट इज एंटिटी? एंटिटी मतलब क्या? टेबल्स. ओके, डेटाबेस में वी कैन क्रिएट मल्टीपल टेबल्स. जब हम लोग डेटाबेस में मल्टीपल टेबल क्रिएट करते हैं, तो वो टेबल्स को अनदर वर्ड क्या है? एंटिटीज. टेबल को हम लोग, और एक वर्ड हमारे पास है एंटिटीज, ठीक है, सिमिलर वर्ड है. टेबल को हम लोग एंटिटीज भी हम लोग बोल सकते हैं. ओके, टेबल्स को हम लोग क्या बोल सकते हैं? एंटिटीज. ओके, तो व्हाट इज एंटिटी सेट? एंटिटी सेट मतलब ग्रुप ऑफ टेबल्स. एंटिटी मतलब टेबल, सेट्स मतलब कलेक्शन, ग्रुप्स. ओके, ग्रुप ऑफ टेबल्स, ग्रुप ऑफ टेबल्स को हम लोग क्या बोलते हैं? एंटिटी सेट्स. एंड एंटिटी सेट इज अ ग्रुप ऑफ सिमिलर एंटिटीज एंड दिस एंटिटीज कैन हैव एट्रीब्यूट्स. ऑब्वियसली अगर हम लोग टेबल क्रिएट करें, ठीक है, तो टेबल में हम लोग क्या स्टोर करेंगे? एट्रीब्यूट्स. ओके, मतलब टेबल में सपोज फॉर एग्जांपल इफ वी आर क्रिएटिंग द टेबल फॉर स्टूडेंट, तो स्टूडेंट इज अ टेबल नेम. ओके, स्टूडेंट इज अ टेबल नेम. बट स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट नेम, स्टूडेंट एड्रेस, देन स्टूडेंट्स फोन नंबर, ईमेल आईडी, सेमिस्टर 1 मार्क्स, सेमिस्टर 2 मार्क्स, ये जो सारा है वो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एट्रीब्यूट्स. कॉलम नेम्स को हम लोग क्या बोलते हैं? एट्रीब्यूट्स. क्लियर? जो कॉलम नेम्स है उसको हम लोग बोलते हैं एट्रीब्यूट्स. तो एवरी एंटिटी हैज एट्रीब्यूट्स. ओके, एवरी एंटिटी हैज एट्रीब्यूट्स, मतलब हर एक टेबल, एंटिटीज मतलब टेबल, हर एक टेबल में क्या होगा? एट्रीब्यूट्स होगा. तो ये वी एबल टू स्टोर द डेटा. ओके, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है, इन टर्म ऑफ डीबीएमएस एंटिटीज टेबल. Okay, or attribute of a table in database. So by showing the relationship among the tables and their attributes, ER diagram show the complete logical structure of the database. Okay, एक database में हम लोग multiple tables create कर सकते हैं. वो tables जो है, वो tables का name क्या है, वो tables में क्या attributes है, then वो table दूसरे table के साथ कैसे connected है, all these informations we are going to show in this diagram. Which diagram? Entity relationship diagram. Okay. फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट इज एक टेबल हमने बनाया है, ठीक है, तो स्टूडेंट इज अ टेबल नेम. तो टेबल को हम लोग कैसे लिखेंगे? टेबल के लिए सिंबॉल है. इफ वी आर राइटिंग द टेबल नेम, अगर इफ वी आर रिप्रेजेंटिंग द टेबल, तो उसको हम लोग क्या करेंगे? ऐसे रेक्टेंगल में लिखेंगे. तो रेक्टेंगल में जब भी आपको देखेगा तो आपको समझ में आना चाहिए इट इज अ टेबल एंटिटी. स्टूडेंट इज अ एंटिटी, स्टूडेंट इज अ टेबल. ओके, एंटिटी वर्ड मैं यूज करूंगी तो एंटिटी का मतलब क्या है?
टेबल आपको याद रखना है. ओके, देन इन दिस टेबल, ओके, इन दिस टेबल, इन दिस एंटिटी देर आर थ्री एट्रीब्यूट्स. विच आर द एट्रीब्यूट्स? स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट नेम एंड स्टूडेंट एड्रेस. तो ये दिस थ्री इंफॉर्मेशन हम लोग क्या करने वाले हैं, स्टूडेंट टेबल में स्टोर करने वाले हैं. ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया कि वन जो टेबल है, वन जो एंटिटी स्टूडेंट, उसको एट्रीब्यूट्स डिफाइन किया हुआ है. ठीक है, देन कॉलेज इज अ सेकेंड टेबल, कॉलेज इज अ सेकेंड टेबल. तो जो टेबल का नेम है उसको हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे अगेन रेक्टेंगल में. एंड जो एट्रीब्यूट्स है, कॉलेज आई डी एंड कॉलेज नेम आर द एट्रीब्यूट्स ऑफ द कॉलेज टेबल. तो जो एट्रीब्यूट्स है, ओके, जो कॉलम नेम्स है उसको हम लोग किसमें डिफाइन करेंगे, एलिप्स में. ठीक है, इसको आप एलिप्स या ओल जो भी बोलते हो, ठीक है, उसमें आप डिफाइन करोगे एट्रीब्यूट्स नेम. तो अगर आपको ऐसे ओल्स में दिखाई दे रहा है तो आपको समझना है कि दैट इज अ एट्रीब्यूट्स नेम. ओके, तो कॉलेज टेबल में वी विल स्टोर टू डेटा, द फर्स्ट इज कॉलेज आई डी एंड द सेकेंड इज कॉलेज नेम. एंड स्टूडेंट के टेबल में हम लोग क्या स्टोर कर रहे हैं, स्टूडेंट का आई डी, स्टूडेंट का नेम, स्टूडेंट का एड्रेस. ओके, देन ये दो टेबल हम यहाँ से हमको समझ में आ रहा है कि दोनों टेबल है, व्हाट इज द नेम ऑफ दैट टेबल, देन कौन सा इन्फॉर्मेशन हम लोग स्टोर करने वाले टेबल में वो भी हमको समझ में आया. देन फॉर एग्जाम्पल अगर हमको दो टेबल को कनेक्ट करना है तो दो टेबल के बीच में रिलेशनशिप दिखाना है, वी विल रिप्रेजेंट द रिलेशनशिप बिटवीन द टेबल्स. ओके, तो रिलेशनशिप दिखाना है, तो रिलेशनशिप दिखाने के लिए वी हैव दिस सिंबल. कौन सा सिंबल है? डायमंड सिंबल. ओके, तो ये जो डायमंड सिंबल जो है दैट इज फॉर द रिलेशनशिप, कि स्टूडेंट टेबल जो है दैट इज कनेक्टेड विद द कॉलेज, स्टूडेंट के साथ कनेक्टेड है. कैसे कनेक्टेड है? कि स्टूडेंट स्टडी इन द कॉलेज, स्टूडेंट जो है, स्टूडेंट स्टडी इन कॉलेज. तो स्टडी इन जो क्या हो गया, रिलेशनशिप हो गया. तो आपको जो भी रिलेशनशिप दिखाना है स्टूडेंट्स और टेबल्स के बीच में, तो आप वो रिलेशनशिप दिखाओगे थ्रू द डायमंड. हम इसका बहुत प्रैक्टिस करेंगे, मैं आपको ऐसे बहुत सारा डेफिनेशन स्टेटमेंट्स दूंगी कि वो पढ़ के आपको रिलेशनशिप दिखाना है, डायग्राम्स क्रिएट करना है, ईआर डायग्राम्स. बट अभी उसको टाइम है, पहले हम लोग ईआर डायग्राम डिटेल्स में पढ़ेंगे कि हर एक चीज के लिए क्या सिंबल्स है. ठीक है, उसके बाद मैं आपको प्रैक्टिस के लिए दूंगी, बट उसका भी थोड़ा टाइम है. तो यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है कि स्टूडेंट टेबल इज कनेक्टेड विद द कॉलेज टेबल. ओके, स्टूडेंट एंटिटी इज कनेक्टेड विद द कॉलेज एंटिटी. एंड रिलेशनशिप क्या दिखा है? स्टडी इन, कि स्टूडेंट स्टडी इन कॉलेज. ओके, आप उल्टा रिलेशनशिप भी दिखा सकते हो कि वन कॉलेज हैज मैनी स्टूडेंट. ओके, वो रिलेशनशिप का टाइप्स हो गया, वो हम लोग नेक्स्ट पीपीटी में देख रहे हैं. बट अभी इतना याद रखो, इन द ईआर डायग्राम हम लोग क्या दिखाएंगे? एंटिटीज, ओके, एंड द एट्रीब्यूट्स एंड द रिलेशनशिप बिटवीन द एंटिटीज, के एंटिटीज के बीच में रिलेशनशिप्स क्या है. तो रिलेशनशिप्स दिखाने के लिए यू हैव द डायमंड सिंबल. ओके, ईआर डायग्राम, वी विल लर्न द ईआर डायग्राम इन डिटेल्स. ओके, हम लोग डिटेल्स में अलग से टॉपिक है, ये खत्म होने के बाद नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट जो है न्यू टॉपिक, दैट इज ईआर डायग्राम. वी विल लर्न इन डिटेल अबाउट द ईआर डायग्राम. ओके, नेक्स्ट मॉडल जो है दैट इज रिलेशनल मॉडल. ओके, दैट इज रिलेशनल मॉडल. तो इन द रिलेशनल मॉडल रिप्रेजेंट द डेटाबेस एज अ कलेक्शन ऑफ रिलेशन. वॉट इज अ रिलेशन? ए रिलेशन मतलब टेबल. अगर हम लोग इफ वी आर यूजिंग द रिलेशनल मॉडल, तो रिलेशनल मॉडल में हम लोग क्या करेंगे, टेबल बनाएंगे. अगर हम लोग ईआर डायग्राम बना रहे हैं हमारे डेटाबेस के लिए, मतलब हमारा डेटाबेस का इन्फॉर्मेशन जो है वो हम ईआर मॉडल थ्रू रिप्रेजेंट करवा रहे हैं, तो वी विल यूज ऑल दिस सिंबल्स. अगर हम लोग रिलेशनल मॉडल बना रहे हैं, जैसे फ्लो चार्ट, यू आर क्रिएटिंग द फ्लो चार्ट ना, तो हर फ्लो चार्ट मतलब क्या, इट इज वन टाइप ऑफ मॉडल ही है, कि जिसमें आप क्या करते हो, आपका जो प्रोग्राम है वो प्रोग्राम का फ्लो दिखाते हो फ्लो चार्ट में, यूजिंग डिफरेंट डिफरेंट सिंबल्स. ठीक है, तो प्रोग्राम लिखने से पहले आप क्या करते हो, यू आर मेकिंग द फ्लो चार्ट. तो सेम थिंग यहाँ पे है. ओके, यहाँ पे सेम थिंग है, बट फ्लो चार्ट एक ही है, यहाँ पे अलग अलग मॉडल्स दिया हुआ है, रिलेशन मॉडल है, ईआर डायग्राम से, अकॉर्डिंग टू अवर रिक्वायरमेंट, कि हम कैसे डेटा स्टोर करने वाले डेटाबेस में, बेस्ड ऑन दैट हम लोग क्या करेंगे, डिजाइनिंग, ये मॉडल्स हम लोग बनाएंगे. ओके, समझ में आ रहा है? अगर हम लोग हमारे डेटाबेस के लिए रिलेशनल मॉडल बना रहे, तो हम लोग क्या करेंगे, हमारा जो डेटा है उसको हम लोग टेबल के फॉर्म में शो करेंगे. ओके, डिजाइनिंग जो बनाएंगे, मॉडल जो बनाएंगे, वो टेबल के थ्रू बनाएंगे. ठीक है, इन द रिलेशनल मॉडल डेटा स्टोर्ड एज टेबल्स. डेटा कैसे स्टोर होगा? टेबल के फॉर्म में स्टोर होगा. एवरी रो रिप्रेजेंटेड कलेक्शन ऑफ द रिलेटेड डेटा वैल्यूज. ओके, यहाँ पे देखो. ओके, फॉर एग्जाम्पल, हमने जो
टेबल बनाया है, ठीक है, हमने जो डेटा स्टोर किया है तो वो डेटा का हम लोग कैसे दिखा रहे हैं टेबल के फॉर्म में, रोल नंबर, नेम, एड्रेस, फोन नंबर, एज, तो दैट इज अ रिलेशन. ओके, रिलेशनल डेटाबेस स्टोर दी डेटा इन फॉर्म ऑफ रिलेशनल टेबल. तो रिलेशनल मॉडल क्या करेगा, हमारा जो डेटा है वो टेबल के फॉर्म में शो करेगा. एंड इफ वी आर यूजिंग द ईआर डायग्राम, अगर हम लोग ईआर डायग्राम यूज करें तो ईआर डायग्राम में हम लोग क्या करें कि ये वाले सिंबल्स यूज करें. स्टूडेंट इज अ टेबल, उसको हम लोग एंटिटी बोलेंगे ईआर मॉडल में, ठीक है. एंड उसको हमने कैसे रिप्रेजेंट किया है, रेक्टेंगल से. जो एट्रीब्यूट्स है हमने कैसे यूज उसको बताया, ऐसे एलिप्स में बताया. तो यहाँ पे जो एट्रीब्यूट्स है वो कैसे रिप्रेजेंट किया है इन दी टेबल के फॉर्म में, कि ये फर्स्ट कॉलम रोल नंबर, ये सेकंड नेम, एड्रेस, फोन नंबर, एज. ओके, तो दैट इज अ रिलेशन डेटाबेस, रिलेशनल मॉडल यू कैन से. ओके, कौन सा मॉडल है, रिलेशनल मॉडल. तो मॉडल मतलब क्या, कि हर एक मॉडल को अपना खुद का एक वे होगा, सिंबल्स है कि कैसे रिप्रेजेंट करना है. रिप्रेजेंट तो हम लोग क्या करेंगे, डेटा ही करेंगे. रिप्रेजेंट तो हम लोग क्या करेंगे, डेटाबेस ही करेंगे हर एक मॉडल्स में. ओके, क्लियर. If we are storing the data in this format, ठीक है, अगर हमारे टेबल में हमने अलाउ किया है कि वन चाइल्ड कैन हैव मल्टीपल पेरेंट्स, तो उसके लिए हम लोग क्या दिखाएंगे, नेटवर्क मॉडल. अगर हमको ऐसे नहीं, अगर हमारा रिस्ट्रिक्शन है कि हमारे डेटाबेस में एवरी सब टेबल हैज ओनली वन पेरेंट टेबल, ठीक है, एक ही मेन टेबल होना चाहिए, तो उसके लिए अगर है तो हम लोग उसके लिए क्या दिखाएंगे, हायरार्किकल मॉडल, कि जिसमें ट्री लाइक स्ट्रक्चर के फॉर्म में डेटा हम लोग स्टोर करवाएंगे, ठीक है. तो दिस इज अ हायरार्किकल मॉडल. Hierarchical model, network model, entity relationship model, and relational model. ठीक है, so these four are the data models in the DBMS. Okay, जब database designer जो है, ठीक है, when he will make the project in the next, आप बताओ, next semester, next year में, sorry, next year में जब आप project बनाओगे, ठीक है, तो at the time of designing, मतलब आप directly project नहीं बनाओगे, ठीक है, आप directly web साइट से तो वेब एप्लीकेशन नहीं बनाओगे. आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले यू हैव टू फाइंड आउट द डेफिनेशन कि आपको क्या बनाना है. ओके, फॉर एग्जांपल शॉपिंग वेबसाइट बनाना है, तो आप यू हैव डिसाइडेड कि आपको शॉपिंग वेबसाइट आपने बनाया, देन आप क्या डिसाइड करोगे कि अगर मैंने, मुझे शॉपिंग वेबसाइट बनाना है तो ऑलरेडी वहाँ पे कितना बना हुआ वेबसाइट ऑलरेडी मार्केट में है वो डिसाइड करोगे. देन आप क्या न्यू करने वाले हो, दैट यू विल डिसाइड, दैट आप क्या करोगे, डिसाइड किया कि यस मुझे ये न्यू फीचर डालना है. ओके, देन आप उसको क्या करोगे, डिजाइनिंग करोगे. ओके, डिजाइनिंग करने के बाद यू विल डिसाइड द डेटाबेस कि आपको कितना कितना डेटाबेस लगेगा, वो डेटाबेस को आप रिप्रेजेंट करोगे इन द डेटा मॉडल्स के फॉर्म में. हम लोग ये पूरा सीखेंगे इन द नेक्स्ट सेमेस्टर में. एक सब्जेक्ट है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, जो मैं ही आपको पढ़ाऊंगी कि हाउ टू मेक दिस सॉफ्टवेयर. ओके, तो अभी के लिए याद रखो कि डेटाबेस का जो स्ट्रक्चर जो है, ओके, वो हम लोग अलग अलग मॉडल्स में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कि हर एक मॉडल्स में डेटा कैसे स्टोर करते हैं एंड हाउ टू डेटा कनेक्टेड टू ईच अदर. ओके, तो वो आपका हो गया डेटा मॉडल्स. क्लियर, दैट इज डेटा मॉडल्स. समझ में आ रहा है, थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है स्टूडेंट्स. आई विल अगेन रिपीट. ओके, मैं रिपीट करूंगी, डोंट